प्रभु का धन्यवाद करता हूँ जो कुछ भी भाई हम बांटा उसके लिए। I want to thank God whatever I could hear from brother Matthew what he shared. करेक्शन और डिसिप्लिन ये हम सबके लाइफ का एक हिस्सा होना बहुत जरूरी है। And correction and discipline are a very important part of our life. देखो इब्रानी अध्याय 12 के 6 वचन में लिखा है प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना भी करता है। It is mentioned in Hebrews chapter 12 verse 6 that whoever God loves he disciplines also. अगर कोई व्यक्ति हमसे सचमुच प्रेम करता है तो वही व्यक्ति हमें ताड़ना कर सकता है। So a person who in reality he loves us he is the one who reproves us also. अगर सच्ची में उसके लिए हमारे अंदर प्रेम है तो ही वो हमको डिसिप्लिन कर सकता है, तो ही वो हमको शिक्षा दे सकता है। If that person really loves us, only then a person can discipline and he can reprove us. क्योंकि वो हमारा भला चाहता है, इसीलिए वो ऐसे करता है। Because he is the one who expects good for us and that is the reason he does that for us. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना करता है। So here we see that for whom the Lord loves, he disciplines. अगर परमेश्वर किसी से किसी की ताड़ना नहीं करता तो उनके जीवन में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। And if a person has not been disciplined by the Lord, then we can be sure that there is something not correct in the person's life. तो अगर कोई भी हमको सिखाता है या हमें कुछ अपनी गलती बताता है, एहसास कराता है और हमसे कहता है कि तू तुझे रिपेंट करने की जरूरत है, तुझे मन फिराने की जरूरत है, तो हम उसे किस तरीके से लेते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। If a person points a certain mistake of ours or says that you need to improve in this manner, you have to correct this thing, then the manner in which we receive that correction is very important. तो हम उसको किस रीति से लेते हैं वो हमको समझना चाहिए, हमको ये जानना चाहिए बिकॉज ही लव्स मी इसीलिए वो उनको करेक्ट कर, ऐसा नहीं कि वो मेरे अंदर से कुछ गलत बता के मेरा निंदा करना चाहता है, इट्स नॉट लाइक दैट। बिकॉज ये हमको याद रहना चाहिए, इधर हम पढ़ सकते हैं क्योंकि वो मुझसे प्रेम करता है इसीलिए वो मुझको सिखा रहा है। अगर हम इस तरह से लेंगे तो हमारे अंदर कभी भी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं आएगा। सो वी शुड ऑलवेज रिसीव दैट करेक्शन इन अ मैनर दैट Why is that person correcting me? The reason may be that the person is loving me and that is the reason he wants to correct me and improve certain things in me. And we should not take it in a manner that this person wants to show me something downward. That is the reason that person is correcting me. We should not think like that. Brothers and sisters, मैं ऐसे लोगों के बीच में भी रहा हूँ जो सामने से अच्छा बात करते हैं और पीछे से वो लोग बोलते हैं कि एक ऐसा है वैसा है, वो हमको कभी करेक्ट नहीं करते हैं हमारे गलती पर, बट वही बात को लेके वो दूसरे के सामने हमारा बुराई करते हैं। So brothers and sisters, I have lived in amongst such people also who talk very good in front of me and behind my back they will talk certain backbite against me and say that this person is like that or like that in front of me, they will never correct me. So, ऐसे लोग real में हमसे प्रेम नहीं करते, brothers and sisters. ये लोग एक दिखावा करते हैं कि हम तुमसे प्रेम करते हैं और उनके life में हमसे कोई प्रेम नहीं है, इस बात का proof है कि वो हमको correct नहीं करना चाहते, लेकिन हमारे पीछे से वो हमारे बारे में कुछ भी बोलते रहेंगे। तो ये clearly एक proof है इस बात का कि वो हमसे प्रेम नहीं करते, सिर्फ एक दिखावा हमारे सामने करते होंगे क्योंकि वो हमको करेक्ट कोई बात में नहीं करते, बट हमारे पीछे से वो बहुत कुछ हमारे बारे में बोलेंगे। So brothers and sisters, I want to tell you that these people, such type of people, in reality they do not love us, and that is it, and they only show off to be good to us, to love us, but in reality they do not love us, and that is the reason they are presenting something, a good picture in front of us, and behind their backs they are talking such things for us. तो इसके आगे लिखा है जिसको पुत्र बनाता है वो उसे कोड़े भी लगवाता है। In Hebrews chapter 6, the later part we see that he punishes every son whom he accepts. तो कोड़े लगाना हम देख सकते हैं, अगर कोई एल्डर हमको कुछ कहता है तो वो एक कोड़े लगाने जैसा भी हो सकता है कि उनका बात हमको इतना
लगेगा कि ऐसा लगेगा कि हमको किसी ने कोड़े मार दिया, तो लेकिन वहां पर लिखा है उसको पुत्र बनाता है, मतलब ट्रीट अस एज लाइक हिज सन और डॉटर, इसके लिए वो हमको ऐसा शिक्षा देता है. सो देयर मे बी टाइम्स व्हेन सम एल्डर्स आर करेक्टिंग अस एंड दोस करेक्शंस मे कम टू अस लाइक दैट दे आर hitting us with some rod, and we might be that time we should think that this person is treating me as his own son or daughter. That is the reason they are telling such things to us. So brothers and sisters, याद रखना, चाहे elder हो या कोई भी brothers, अपने से छोटा हो या बड़ा हो, it does not matter. अगर कोई आपको ऐसे बताता है आपकी गलती, आपको समझाता है, कुछ सिखाता है, तो हमको उसको positive way में अगर हम लेते हैं तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो हमारे लाइफ में एक ब्लेसिंग आएगा, उससे हमारे लाइफ का रिपोर्ट हमको मिलेगा कि एग्जैक्टली मैं कैसा हूँ, लोगों के सामने मैं कैसा भी रहूँ. लेकिन एक व्यक्ति अगर सच में हमसे प्यार करता है, हमको सीधा अपना रिपोर्ट बता देगा कि हमारा लाइफ कैसा है, तो वो अगर हम पॉजिटिव वे में लेंगे और हम ये सोचेंगे कि बिकॉज ही लव्स मी इसके लिए वो मुझे ऐसा बता रहा है, तो हम हमारे मन में कभी भी कोई बुरा नहीं आएगा और ये हमारे लिए एक भले का कारण बनेगा. हम So brothers and sisters, if a person is doing, even if a person is an elder or a younger brother or sister, and that person is correcting us or showing something that is not right in our behavior or something like that, then we should not take it in a manner that why is that person doing such thing to me. The reason he is doing is to make something good of us, to improve our character or behavior. And we should never take it in a manner that the person is not doing good to us, and by doing so, it will be for our good only. From Matthew chapter 28 and verse 11. तो मैं आपसे बांटना चाहती हूँ मत्ती के 28वें अध्याय के 11वें वचन से. You know, here Jesus says that. Go and make disciples. तो यहाँ पर यीशु मसीह कह रहे हैं अपने चेलों से कि जाओ और मेरे नाम से चेले बनाओ. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Sister, Matthew chapter 28 verse 11. Verse 19 and 20. तो मत्ती के 28वें अध्याय के 19वें और 20वें वचन में लिखा है कि यीशु मसीह अपने चेलों से कहते हैं, इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ, और देखो मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे संग हूँ. You know, the source of the word disciple is from the Latin word discipline. तो जो चेला शब्द है उसका जो स्रोत है, जो शुरुआत है, वह शुरू हुआ है लैटिन का एक शब्द है जिसका मतलब होता है ताड़ना देना, वहां से. Yeah, we learned we heard that in Hebrews 12 and verse 5 and 6, it says, My son, do not regard lightly the discipline of the Lord, nor faint when you are reproved by him. For those whom the Lord loves, he disciplines, and he scourges every son whom he receives. तो ये हमने सुना और सीखा जब अभी हम इब्रानियों के 12वें अध्याय के 5वें और 6वें वचन में से पढ़ रहे थे. और तुम उस उपदेश को जो तुमको पुत्रों की नाई दिया जाता है भूल गए हो कि हे मेरे पुत्र, प्रभु की ताड़ना को हल्की बात ना जान, और जब वे तुझे घुड़के तो हियाव ना छोड़, क्योंकि प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना भी करता है, और जिससे पुत्र बना लेता है उसको कोड़े भी लगाता है. Yeah, so we see here that, you know, the word used, कोड़े, you know, the scourging. Scourging means to whip, you know, as an instrument of punishment. तो यहाँ पर जो शब्द का इस्तेमाल हुआ है कोड़े लगाना. Yeah. और उसमें हम क्या करते हैं कि
हम एक एक चीज को लेकर किसी की खाल में मारते हैं और उससे उनकी खाल भी निकल जाती है, करेक्ट सिस्टर? या या सो सो इन कनेक्शन विद दैट आई वाज यू नो रिमाइंडेड ऑफ दिस प्रोवर्ब्स चैप्टर 20 एंड वर्स 30 विच सेज स्ट्राइप्स दैट वुंड स्कोर अवे इविल एंड स्ट्रोक्स रीच द इनरमोस्ट पार्ट. और इसके ही संदर्भ में मुझे एक और वचन स्मरण आता है जो है नीति वचन के 20वें अध्याय के 30वें वचन में से, चोट लगने से जो घाव होते हैं वह बुराई दूर करते हैं और मार खाने से हृदय निर्मल हो जाता है. या सो वी हर्ड दैट यू नो द लॉर्ड डिसिप्लिन्स दोज हू ही लव्स सो एंड ही स्कर्जेस अस बट It is his love which is disciplining us because he wants to remove the evil that is in us, and you know his strokes will cleanse us. तो जैसे हम सुन रहे थे कि परमेश्वर उन लोगों को ताड़ना देता है जिनसे वह प्रेम करता है और उनको कोड़े भी लगाता है जिनको वो अपने पुत्र और पुत्री जानता है. तो हम तो हमें समझना चाहिए कि ये परमेश्वर का प्रेम है जो हमें ताड़ना दे रहा है क्योंकि वह हमारे अंदर कुछ अच्छा कार्य करने की प्रयास करते हैं और इसीलिए वह हमारे अंदर से जो बुराई है उसको दूर करने के लिए कोड़े लगाते हैं. या इट इज पेनफुल लाइक वी हर्ड इट इज वेरी पेनफुल व्हेन द लॉर्ड डिसिप्लिन्स अस बट if we are founded on the foundation that you know God loves us and he's doing it out of love, then you know we'll come to a place where we are not moved when we are corrected, when his hand corrects us. It will help us to remain firm and you know not to be discouraged. तो यह बात बहुत पीड़ा देने वाली होती है जब परमेश्वर हमें ताड़ना देते हैं या हमें कोड़े लगाते हैं, परंतु अगर हम हमारे जीवन में इस नींव पर स्थापित हैं कि परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर की प्रेम की नींव पर स्थापित हैं, तो इस बात से हमें कष्ट नहीं पहुंचेगा कि परमेश्वर जो भी कर रहे हैं, जो भी ताड़ना दे रहे हैं, वे अपने प्रेम के कारण दे रहे हैं. And we will not be discouraged. और इस बात को अगर हम अपने मन में स्थिर करेंगे तो हम इस बात से कभी भी निराश नहीं होंगे. Yeah, so a disciple... we have been called to be disciples and the meaning of the word disciple is a learner, one who learns, who's willing to be instructed, who's willing to be trained. And God, the Lord has called me, I know that to be a disciple. And if I'm not willing to be corrected, then, you know, his calling will go in vain. So, jo chela hota hai, vah... उसका यह भी मतलब है कि वह एक सीखने वाला है और वह हमेशा सीखने के लिए और जो भी उसको आज्ञाएं मिली उनको लेने के लिए वह तैयार रहना चाहिए. और अगर मैं अपने जीवन में उन आज्ञाओं को, उन ताड़नाओं को लेने के लिए तैयार नहीं हूँ, इसका मतलब मैं परमेश्वर की चेली नहीं हूँ. सो इफ आई हैव टू लर्न देन आई हैव टू बी हम्बल यू नो लाइक द in James it says wisdom is one of the qualities of wisdom is to have it to be teachable. तो और अगर मुझे कुछ सीखना है तो मुझे हमेशा नम्र रहना चाहिए, जैसे कि हम याकूब की पत्री में पढ़ते हैं कि जो बुद्धि होती है उसकी एक खूबी यह भी होती है कि वह हमेशा कुछ सीखने के लिए तत्पर रहता है. Yeah, to have a teachable spirit, and if I don't have a teachable spirit, that means I'm thinking too highly of myself, and I think I know everything. But that's not the truth. There's so little that I know. There's so many things that I don't know. Like recently, I was reading Job chapter 38, where you know Job is God is speaking to Job. And God is asking him so many questions. He's saying, "Do you know this? Do you know that?" In verse that is Job chapter 39 and verse 1, where it says, "Do you know the time the mountain goats give birth?
Do you observe the calving of the deer? Can you count the months they fulfill? Or do you know the time they give birth? So, you know, and even before this, we find God is asking Job so many questions. And then I was thinking that how little I know. I don't know these things. If God is asking Job all these things, and I can ask myself and see how little I know of what happens around me. I am one who doesn't know much, very little I know. So, you know, to be taught by the Lord, to be willing to learn from Him, like Jesus said, come and learn from me, for I am meek and lowly in heart. To have a heart like that, to be willing to learn from Him, will do me good. So, जब हम कुछ चीज समझने के लिए और सीखने के लिए तत्पर रहते हैं, इसका मतलब हम अपने बारे में ऐसा नहीं समझते कि हमें बहुत कुछ आता है. और अगर हम ऐसा समझे कि हमें तो बहुत कुछ आता है, इसका मतलब हम नम्र है ही नहीं. और जैसे कि जब मैं पढ़ रही थी अय्यूब के 39वें अध्याय में, तो वहां पर यहोवा परमेश्वर अय्यूब से प्रश्न पूछते हैं, कि अलग अलग प्रश्न पूछते हैं. सिस्टर विच वर्स 39 39:1-3 परमेश्वर पूछते हैं उनसे कि क्या तू जानता है कि पहाड़ पर जंगली बकरियां कब बच्चे देती हैं, वा जब हरनियां बियाती हैं तब क्या तू देखता रहता है? क्या तू उनके महीने गिन सकता है? क्या तू उनके बियाने का समय जानता है? जब वे बैठकर अपने बच्चों को जानती, वे अपने पीड़ों से छूट जाती हैं. तो मैं देख रही थी कि ऐसे ऐसे प्रश्न परमेश्वर उनसे पूछते हैं, और मैं अपने बारे में सोच रही थी कि मैं कितने इन सब बातों को मैं कहाँ जानती हूँ, मैं कितना कम जानती हूँ, और परमेश्वर से मुझे कितना और सीखना है. तो yeah, so you know, I was just thinking that, you know, the Lord wants to be my teacher. He said that, you know, come to me all you labor and are heavy laden, and I will give you rest, and learn of me. So it's such a great privilege to learn from the creator of the universe, the one who knows everything. Nobody has to give him any counsel. He does all things after his own heart. And you know, to learn from him, to be his disciple, is such a beautiful thing. You know, to be disciplined by him, to be corrected by him, to live under his discipline. You know, to have God as my mentor is the best thing that I can have, and I have it, and I should take advantage of it. और परमेश्वर हमेशा तैयार हैं, और वे मेरे शिक्षक बनने के लिए तैयार हैं. और यह मेरे लिए कितनी ही बड़ी बात है और कितनी ही अद्भुत बात है कि इस पृथ्वी का रचयिता मुझे सिखाने के लिए, मेरा शिक्षक बनने के लिए तैयार है. और जैसे कि हम पढ़ते हैं कि लिखा है कि यीशु मसीह कहते हैं कि हे थके और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें शांति और आराम दूंगा. और वे हमसे बोलते हैं कि तुम मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और हृदय में दीन हूँ. तो ये मेरे लिए बहुत ही अद्भुत बात है कि वो मुझे सिखाने के लिए हमेशा तैयार हैं. तो मैं परमेश्वर की स्तुति करती हूँ. या इन हिब्रूस 12:6 वी रेड दैट गॉड चेसेंस एवरीवन हु ही एक्सेप्ट्स एज सन. और इब्रानियों अध्याय 12 के वचन 6 में हमने पढ़ा कि परमेश्वर उनकी प्रभु जिससे प्रेम करता है उसकी ताड़ना करता है, जिसे पुत्र बना लेता है उसको कोड़े लगाता है. So chastening is one of the proof that God has accepted us. और जो तारना है, जो कोड़े लगाना है, वह इस बात का एक प्रमाण है कि परमेश्वर ने हमें स्वीकार किया है. So that's very interesting. It's very interesting, and we should be really happy if you know that God is chastening us. You can be very sure that you are the son of the living God, and your destination is heaven, and you are in the path of becoming more like Christ. और जब आपकी तारना होती है तो आप इससे आनंद की बात समझे, क्योंकि यह इस बात का प्रमाण है कि परमेश्वर ने आपको ग्रहण किया और आप परमेश्वर की संतान हैं,
और आप स्वर्ग जाने वाले हैं और आप उस मार्ग पर आगे की ओर बढ़ रहे हैं कि यीशु के समानता में आप बनते जाएं। Yeah, see in verse 10 we can see the same thing again. God disciplines us for our good in order that we may share His holiness. और उसके दसवें वचन में भी हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर हमारी ताड़ना इसीलिए करते हैं कि वह तो हमें लाभ के लिए करता है कि हम उसके पवित्रता के भागी हो जाएं। So it's very interesting, you know, the purpose of the chastening is to make us holy. और यहाँ पर यह बहुत ही दिलचस्प की बात यह है कि परमेश्वर इसलिए हमारी ताड़ना करता है, हमें कोड़े लगाते हैं। So this will give us tremendous happiness and joy to submit to the disciplining of the Lord. और यह बात हमें एक बहुत ही अद्भुत आनंद हमारे हृदय में देगा कि हम परमेश्वर को अपने आप को समर्पण कर दें। So disciplining, when you are disciplined, you know, you can be sure that you are the son of God and also He is making you more and more holy. और जब परमेश्वर आपकी ताड़ना करते हैं तब आपको इस बात का दृढ़ आश्वासन रहता है, निश्चय रहता है कि आप परमेश्वर की संतान हैं और परमेश्वर आपको और ज्यादा पवित्र बना रहे हैं। We can see that is true with our parents also. You know, they may not be perfect, but they are chastening. The purpose of their chastening is to so that we grow, we become, we study well, we get good job, and we prosper in our life. और यह बात हम हमारे माता पिता में भी देखते हैं कि हमारे लाभ के लिए जो वो हमारी ताड़ना करते हैं, हमें कोड़े भी लगाते हैं, वो पूरी तरह से सिद्ध नहीं है, फिर भी वो इन बातों को हमारे लिए करते हैं ताकि हम अच्छी तरह से पढ़ लिख कर आगे बढ़ पाए, हमें अच्छी नौकरी मिल सके और हम हमारे जीवन में सफल बन सके। So, you know, those who submitted to that chastening reap the harvest of that blessing when they grow up. और जिन्होंने उस ताड़ना को और उस कोड़े लगाने को उन्होंने स्वीकार किया और सह लिया है, वो जब बड़े हो जाते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं, वो अपने उस सफलता के उस फल को वो काटेंगे। Seventh verse says that you know there are no children who are not disciplined by their father. और उसका सातवां वचन कहता है कि वह कौन सा पुत्र है जिसकी ताड़ना पिता नहीं करता। So it's a very important message we heard. So, you know, I have seen God's hand of chastening in my life very regularly. और यह बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश है जो आज हमने सुना है और मैंने भी अपने जीवन में कई बार परमेश्वर के उस हाथ को जो ताड़ना करता है उसका अनुभव किया है। I want to take it more and more serious to submit to this chastening. As a family. और एक परिवार के नाते और भी ज्यादा गंभीरता से मैं इस ताड़ना की ओर अपने आप को समर्पित करना चाहता हूं। As Brother Matthew said, you know, God has placed people around us too. Correct us, you know, speak to us the disciplining of God. और जैसा कि भाई मैथ्यू ने कहा कि हमारे चारों ओर परमेश्वर ऐसे लोगों को नियुक्त करते हैं कि परमेश्वर उनके द्वारा हमारी ताड़ना को कर सकें। If you ignore them, you are ignoring them for your peril, your own peril. और यदि आप उन्हें अनदेखा करते हैं और उनसे उन्हें अस्वीकार करते हैं, आप अपने आप से दूरी बनाते हैं। So when you are convinced that these are all this chastening are leading for our good, then we will voluntarily submit to that. लेकिन आप इस बात का जब एहसास करते हैं कि और स्वीकारते हैं कि आपके चारों ओर जिन लोगों को परमेश्वर ने रखा है वो आपकी ताड़ना के लिए परमेश्वर ने नियुक्त किया है, तब आप पूरी तरह से परमेश्वर को समर्पित होते हैं। Pray that God will give us more and more revelation into this. प्रार्थना करें कि परमेश्वर और ज्यादा इस बात को लेकर आपको और अधिक प्रकाशन दे। I want to thank the Lord. और ये वचन यू नो मेरे लिए था कि मैं और भी सीखूं, प्रभु मुझे जो ताड़ना देना चाहता है। This verse really brings more satisfaction in my life that why the Lord wants to discipline me. और मैं जो भाई ब्रदर मैथ्यू ने शेयरिंग किया, मैं उस ब्रदर मैथ्यू शेयरिंग किया, मैं उस वचन को मैं एंजॉय किया सुनते समय। So when Brother Matthew was sharing, I was really enjoying what he was sharing. और जैसा हमने सुना इब्रू 12 में कुछ उसमें लिखा है कि परमेश्वर हमको डिसिप्लिन करना चाहता है ताकि उसका पवित्रता, उसका होलीनेस हमको देना चाहता है। So as he was sharing from Hebrews chapter 12, 12 verse 10,
that for they disciplined us for a short time as seemed best to them, but he disciplines us for our good, so that we may share his holiness. नो मैं एक बार ब्रदर जैक्स इस तरह से प्रार्थना करते हुए सुना नो शेयरिंग के अंदर बता रहे थे वो सो वंस ब्रदर जैक वाज टेलिंग व्हाइल ही वाज शेयरिंग मैं अपने बच्चे के लिए इस तरह प्रार्थना कर रहा था परमेश्वर से कि प्रभु उनका एक्सीडेंट हो जाए उनका हड्डी टूट जाए ही वाज शेयरिंग दैट ही वाज प्रेइंग टू गॉड लाइक इन दिस मैनर दैट फॉर हिज चिल्ड्रन हिज ओन चिल्ड्रन दैट meet with an accident or they may fracture some of their bones. मैं जब सुना मैं बहुत शॉक मेरे को थोड़ा डर गया मिला ऐसे कैसे ऐसे क्यों प्रे करता रहेगा? So when I was hearing this, I was really shocked that why he was praying is in this manner for his own child. But मैं देख रहा हूँ कि वो अपने बच्चे से बहुत प्रेम करते हैं. But I can see that he really loves his children. अगर हम अपने अगर अगर हम अपने बच्चे को अगर ये पूछेंगे कि जब मैं आपको मारता हूँ या पीटता हूँ आपको कैसा लगता है किसी बच्चे कोई भी बच्चा बोलेगा नहीं कि मुझे मैं enjoy करता हूँ. When we ask our children that when I discipline you or hit you, how do you feel? Then I believe that no child will say that I feel good. तो लेकिन जब हम देखते हैं कि एक चीज मुझे सीखने के लिए मिलता है जो परमेश्वर मुझसे बहुत प्रेम करता है इसलिए अलग अलग तकलीफ अलग अलग परीक्षाएं अलग अलग काटना अलग अलग यू नो अलग अलग चीजों से लेके जाते हैं हमको बट वन थिंग आई लर्न हियर दैट द लॉर्ड लव्स अस सो मच एंड दैट इज द रीजन ही टेक्स अस थ्रू डिफरेंट ट्रायल्स डिफरेंट प्रॉब्लम्स एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ सफरिंग इन माय लाइफ सो प्रेम करता है इसलिए The reason is because he loves me. ये कितनी अच्छी बात है जब मैंने मेरे को पता चला कि परमेश्वर कभी-कभी सोचते हैं कि अलग-अलग मैं तकलीफ फेस कर रहा हूँ अलग-अलग यू नो प्रॉब्लम्स मेरे जीवन में मुझे ऐसा लग कभी-कभी मैं ऐसे सोचते हैं कि परमेश्वर मुझसे बहुत दूर है इसलिए मुझे तकलीफ आ रहा है. So this is such a good thing and sometimes when I face many problems and go through different trials I tend to think that the Lord is very far off from me aur main dekhta hu ki you know kabhi kabhi main aisa kuch kaam ke liye nikalta hu kuch char panch kaam rehte hain usme main kabhi kabhi dekhta hu ki usme mera ek bhi kaam nahi hota hai to kabhi kabhi mera attempt hota hai ki are yaar aise kyu hua And sometimes it happens that when I go for certain work and I want to do certain things and while I and during that course there may be possibility that no work gets accomplished and I will be thinking that why is it happening? Parmeshwar usse us time pe humse kuch baat karna chahta hai. Parmeshwar humko discipline karna chahta hai. But at that time, the Lord wants to talk to me something, and He wants to discipline me. और परमेश्वर ताकि हम हर चीज कुछ भी काम करे परमेश्वर पे डिपेंड होके करे ना कि हमारा खुद का प्लान खुद का आइडिया खुद का वेस बहुत बार मेरे देखा मैंने खुद यूज करता हूँ तो परमेश्वर मुझे वही सिखा रहे कि हर एक छोटे छोटे बातों में उस पर डिपेंड होना सीख Here the Lord wants that whatever I do, I should commit it to Him. I should depend fully upon Him for all those things. And so many times I've seen that whatever I do, I try to do of my own strength and of my own wisdom. मैं देखता हूँ कि ये कितना आसान है प्रीच करने का, but मैं प्रभु से मांग रहा हूँ, प्रभु मुझे अनुग्रह करके मैं ऐसा जी सकूँ. And I see that it is very easy to preach like this, but I'm really asking God for the grace that He gives me the grace to really practice. तो मुझे ये वचन मेरे हृदय में आ रहा था जब मैं वचन सुन रही थी. तो Proverbs 27:5. When I was hearing the sharing, this verse was coming to my heart. Which is from Proverbs chapter 27:5. हिंदी में पढ़ेंगे मेरे पास तेलुगु बाइबल है. हाँ हाँ एक मिनट मतलब इसका पांच ना Proverbs. हाँ हाँ जी
खुली हुई डांट गुप्त प्रेम से उत्तम है। तो जब मुझे ऐसा ये वचन ना मेरा अंदर ऐसा, जब भी हम लोग कभी कभी है ना हम ऐसा करते, जब मतलब ब्रदर बोल रहा था ना, जब अंदर से हम प्यार करते हैं उससे अच्छा है हमको सब क्या, मतलब डांट जो है वो बहिरंग रीति से भी करता है ना, हम वैसा होना चाहिए जैसा कि यीशु ने जब पत्रस 3 बार उनको इनकार किया, उनके लिए बचाने के लिए यीशु तो नहीं आया, बट उन्होंने पहला ही बोला है मैं आपका विश्वास बने रहने के लिए मैं प्रार्थना करेगा। वो अंदर से जब यीशु को धोखा देने ही वाला था फिर भी यीशु उनके लिए प्रार्थना किया है, मतलब उनका अंदर उनके लिए प्रेम था और उसके उनको परमेश्वर को पत्रस को यूज करने का था उनका राज्य के लिए, और वो आगे जाके वो उनका लाइफ को देख चुका था, इसीलिए वो उनके लिए उनका विश्वास के लिए प्रार्थना किया, और इसलिए पत्रस वो प्रभु के लिए भी मरने के लिए पीछे नहीं हटा, क्योंकि उसको समझ में आया यीशु ने मुझसे इतना प्रेम किया है, इतना मींस मैं इतना धोखा देने के बावजूद भी उनका प्रेम मेरे लिए कहीं कम नहीं हुआ है, क्योंकि मेरे ना ही मेरे लिए प्राण दिया और मेरी आगे का लाइफ के लिए हर एक आशीष के लिए उसने मेरे लिए प्रार्थना किया है। तो हम विश्वासी ऐसा होना चाहिए, क्योंकि कई बार हम सामने सामने बताने से So when Brother Matthew was sharing, this verse was coming in my heart, which I just now shared from Proverbs 27 verse 5, that an open rebuke is better than a hidden love. So, it was coming to my heart that regarding Peter, when he betrayed Lord 3 times and that time, even knowing that Jesus prayed for Peter and Jesus was knowing already that Peter would betray him, still he prayed for Peter because Jesus was knowing that Peter would deny him, still he prayed for him. And that is the reason later on when we see that Peter became such a big blessing and he preached and he became such a good disciple, and Peter even was ready to give his life for Jesus. तो मुझे अच्छा लगता है हमारा इस परिवार में भी कई लोग ऐसा है, एल्डर्स हमें कभी गलत करते हैं या कभी ऐसा उनको लगता है हमें रुकाता है, तो वो बात को मैंने देख के मुझे बहुत अच्छा लगा, मीन्स वो लोग हमारा इसके लिए नहीं रुकाते हैं, नहीं तो उसके लिए नहीं, उनका समझाना तरीका अलग है, बट पवित्र आत्मा जब मेरे से बात मेरे अंदर ऐसा हो रहा था वो आपका भलाई है, तो कई बार हम लोग वो उन बातों को शांति से हम लेते हैं ना, पवित्र आत्मा का कार्य हमारा जीवन में देख सकते हैं। So I was reminded of this thing that sometimes in our family also there may be people who are correcting us and who are rebuking us, but we should not and the Holy Spirit was talking, we should take it in the right spirit that these people are correcting me to make better of me so that I may improve and I may become a better person for my good only. और मैं धन्यवाद देती हूँ इन एल्डर्स के लिए, भाई बहनों के लिए, क्योंकि कई बार मुझे कोई बात बताने के लिए मैं और भी चाहती हूँ मैं ओपन रहूँ उनके लिए, ताकि इस संसार में हमको अगुवाई करने के लिए प्रभु दिया है और उनको हमेशा हम प्यार में लेने के लिए मैं धन्यवाद देती हूँ। थैंक यू। And I really want to thank the Lord for the elders that we have in our midst and all the brothers and sisters. They, because these people are the one whom God has provided for me, for us, so that they will guide us and to show us the way in which we should live in this world. Thank you. Yeah, जब भी ताड़ने के बारे में सुनते हैं, अरे भाई बहनों को मैं प्रोत्साहन करता हूँ, प्रोवर्ब्स नीति वचन का किताब आप पढ़ते रहेंगे, बहुत सारा परमेश्वर की ताड़ना का तरीके के बारे में लिखा गया है। Whenever I hear regarding discipline and I really want to encourage you all that you continue reading in Proverbs
in the book of Proverbs, and because there are various instances and various types of the discipline in the manner in which the Lord disciplines us. Yeah, Niti Vachan 10:17 वचन में लिखा है कि परमेश्वर इसलिए ताड़ना करता है क्योंकि हमारे सामने एक जीवन का मार्ग रखा है. It is mentioned in Proverbs 10:17, one who is on the path of life follows instruction. तो परमेश्वर हमारे सामने एक जीवन का मार्ग रखा है, उसमें हमें चलाने के लिए कई तरीका इस्तेमाल करते हैं ताड़ने के द्वारा. So the Lord has kept a path of life in front of us, and to make us follow that path, He makes use of different sort of instructions and disciplines to keep us on the right path. Yeah, Hebrews 12:5, जैसे कि आज हम पढ़े हैं, उसमें एक पांच सत्य है जो परमेश्वर क्यों हमें ताड़ना करते हैं. As we were reading from Hebrews chapter 12:5, and there five truths are mentioned regarding why the Lord rebukes us or corrects us. Yeah, सबसे पहले सत्य है वो हर एक विश्वासी को ताड़ना करना चाहता है. The first truth is that the Lord wants to correct each and every believer. और जिन्होंने उन्हें इसका ये सूचना है कि वो हमें स्वीकार किया है, इसीलिए हमें ताड़ना करते हैं. And whoever feels that he has been accepted by the Lord, those people only the Lord rebukes. और दूसरा सत्य यह है कि परमेश्वर का जो तरीका है थोड़ा दुखी देते हैं हमें. And the second truth is that the ways of the Lord may be a bit painful for us. Yeah, 12:6 में लिखा है कि चाबुक से मारना. And it is mentioned in Hebrews 12:6 that he punishes us with a rod. Chabuk. Yeah. कभी कभी मुंबई शहर में हम देखते हैं कि ऐसा लोग हैं जो चाबुक मारकर अपने शरीर पर मारकर पैसा कमाने के लिए घूमते हैं. ऐसा लोगों को कई बार देखा मैं शहर में. So the Lord may use a scourge to punish us, and living in Mumbai city, I have so many times seen that people scourge themselves and to earn some money, and the same scourge the Lord wants to use for us. Yeah, ऐसा लोग है कि अपने शरीर को ऊपर चाबुक मारते हैं. मुझे नहीं लगता है कि वो चाबुक उसको शरीर को घात करती है, लेकिन वो सिर्फ एक पैसा कमाने का तरीका है वो चाबुक मारने का, लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं चाहता है हमको. So they want to show they want to earn money by whipping themselves, and that whip does not hit them so much. Only to earn money they are doing that, but the whip that Lord uses that may hurt us. या वचन 6 में लिखा है कि वो ऐसा तरीका इस्तेमाल करता है ताकि हम एक जीवन के मार्ग पर रहे. And it is mentioned in verse 6 that he uses these things so that we remain on the path of life. और तीसरी सत्य है कि परमेश्वर इसलिए हमें ताड़ना देते हैं ताकि वो हमारे जीवन के ओर दिलचस्पी रखा. And the third truth is that the Lord disciplines us so that he his interest remains in our lives. Yeah, हर एक पिता अपना बच्चों को ताड़ना करते हैं. Every father disciplines his child. कोई भी बच्चा ये नहीं सोचेगा कि मेरा पिता मेरे से नफरत है इसलिए वो ताड़ना दे रहे, लेकिन वो मुझसे ज्यादा प्रेम करते हैं इसलिए मुझे ताड़ना दे. So no child should think like that that my father hates me, that is the reason he is disciplining me. Every child should think that the reason why my father is disciplining me is because he loves me so much. Yeah, Bible कहते हैं कि हमारा पिता है इस धरती के पिता से भी बहुत प्रेमी पिता है. And Bible says that our heavenly father is so much more loving than our earthly father. So चौथी सत्य है, परमेश्वर हमें ताड़ना इसलिए देते हैं कि उसके पीछे बहुत अच्छा उद्देश्य है. And the fourth truth, brother, चौथा सत्य. Yeah. The fourth truth
truth is that the why our Heavenly Father rebukes us is that because behind that rebuke is a great love of Him. या हिब्रूस 12:10 में लिखा है कि उसकी पवित्रता में सहभागी होने के लिए उसकी एक इच्छा थी, इसलिए हमें कभी कभी ताड़ना देते हैं. So there is a motive behind the Lord rebuking us. The motive is that we become sharers of His holiness. Yeah, brothers and sisters, कभी कभी हम परमेश्वर की ताड़ना को धिक्कार सकते हैं, नहीं तो उसको ताड़ना को लेकर हम दुखी हो सकते हैं. नहीं तो पूरी तरह से परमेश्वर को आधीन होकर उसको आनंद से उस ताड़ना को ले सकता है. चॉइस हमारे हाथों में. सो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, वी मे जस्ट डिसरिगार्ड द करेक्शन दैट वी रिसीव फ्रॉम द लॉर्ड, और वी मे बी डिस्करेज्ड, और वी मे बी नॉट हैप्पी. द चॉइस इज विद अस, वी मे आल्सो टेक इट इन अ राइट मैनर. द चॉइस इज विद अस. चॉइस हमारे हाथों में है. जिस तरह आप लेंगे, परमेश्वर का आनंद हमारा जीवन में रहेगा. प्रेज द लॉर्ड. एंड द चॉइस रिमेन्स विद अस. द मैनर इन विच वी रिसीव दैट डिसिप्लिन, एंड इफ वी रिसीव इट इन अ गुड मैनर, देन द जॉय ऑफ द लॉर्ड विल बी इन आवर लाइव्स.